मेरा नाम है डॉक्टर ताज मोहम्मद और मैं हूँ एक चेस्ट फिजिशियन। आज मैं मौसम के हवाले से सीने के अमराज पे बात करूँगा। जो आजकल जो है बहुत ज़्यादा लोग हमारे पास क्लिनिक में आ रहे हैं जिनके गले में खराश होती है, नाक बहती है, आंखों से पानी बहता है, खांसी होती है, सीने में दर्द होता है, बुखार होता है और गले में खराश होती है और खांसी बहुत ज़्यादा होती है। ऐसे लोग भी होते हैं कि जिनको खांसी इतनी शिद्दत से होती है कि वो खांसी के साथ हम उल्टी करते हैं। जैसे अब मेरे साथ ये मरीज बैठे हुए हैं, ये आई हुए हैं, आपको क्या तकलीफ है? खांसी की वो खांसी होती है और गले में खराश होती है। अच्छा, और कितने दिन हो गए आप? 4-5 दिन हुए। डॉक्टर के पास गए कि नहीं गए? हाँ, मेडिसिन लेता हूँ। अच्छा, स्मोकिंग तो नहीं करते आप? डस्ट वगैरह का काम भी नहीं करते? अच्छा, बस मतलब कि गले में खराश होती है, खांसी होती है और सीने में आप कंजेशन महसूस करते हैं। अच्छा, तो आजकल जो है जो कोरोना का जो नया वेरिएंट आया हुआ है जिसका नाम है NJ1, तो इसके पेशेंट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं हमारे पास। लेकिन बाज़ औक़ात मरीज़ की जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसके लिए हम उनको टेस्ट लिख कर नहीं देते, क्योंकि ये टेस्ट महंगे होते हैं, तो इसलिए हम टेस्ट नहीं करते, बल्कि मरीज़ की हिस्ट्री और मरीज़ के चेकअप पे हम वो डायग्नोज कर लेते हैं। जिस तरह ये मरीज़ है, इसको तकलीफ है, इसको सीने की कंजेशन है, तो इसको 5 दिन से तकलीफ है। अच्छा, सांस लें। अब इसके सीने में इतनी कंजेशन है जैसे कि ये इसने काफ़ी मुद्दत सिगरेट पिया हो या इसने टेस्ट का काम किया हो, हालांकि ये जो है नॉन स्मोकर है और ऑफिस में काम करता है, लेकिन फिर भी ये सीना इतना कंजेस्टेड होता है कि बाज़ औक़ात मरीज़ों को सांस की तकलीफ होती है। जब वो रात को सोते हैं तो उनके सीने से आवाज़ें आती हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि मरीज़ की हिस्ट्री लेते हैं और फिर वो दवाइयाँ जो उसने इस्तेमाल की उसको चेक करते हैं कि कौन सी दवाइयाँ ली हैं और कितनी ड्यूरेशन की तकलीफ है। उसके साथ फिर हम अपने डायग्नोसिस करते हैं, मरीज़ को एंटीबायोटिक देते हैं। हालांकि ये एक वायरल इन्फेक्शन है जिसमें एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं होता, लेकिन हम एहतियातन जो होते हैं उसको एंटीबायोटिक देते हैं ताकि इस वायरल इन्फेक्शन की वजह से जो थ्रोट इन्फेक्शन है, जो चेस्ट इन्फेक्शन है, तो इससे कॉम्प्लिकेशन और पेचीदगियाँ वो शुरू न हो। तो हम ऑन द सेफ साइड पेचीदगियों को रोकने के लिए और प्रिवेंशन के लिए हम इनको एंटीबायोटिक लिखकर देते हैं। हालांकि ऐसे मरीजों को सिर्फ हम एंटी एलर्जिक देनी चाहिए, कोई कफ सिरप देना चाहिए। इसके बाद साथ साथ जो है नमक और डिस्प्रिन के गरगरे बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। और इसके साथ जो है अगर आप शहद लें, उसमें जुशांदा डालें और कावा चाय में मिक्स करके और सोने से पहले वो लें, तो उससे भी मरीज़ को काफ़ी अफाका होता है और मरीज़ का जो गले की खराश होती है, जो फ्लू होता है, जो खांसी होती है, वो काफ़ी दर्जे तक कम हो जाती है। इसके अलावा एक और चीज़ है जिसको हम कहते हैं स्टीम इनहेलेशन, यानी गर्म कटोरे में पानी ले लें, उसमें आग के ऊपर रखें और जब वो उबलने लगे उसमें विक्स डालें और तौलिया सर पे रख करके वो स्टीम इनहेलेशन लिया करें। जब स्टीम इनहेलेशन आप लें तो आपके नाक और गले की जो खराश होती है, जो फ्लू होता है, तो वो जो है काफ़ी हद तक कम हो जाता है। और इसके साथ ये वायरस होता है जो कि नाक में होता है, जो कि गले में होता है, वो काफ़ी हद तक उसके जो मिक़दार है वो ख़त्म हो जाती है और मरीज़ को काफ़ी रिलैक्सेशन महसूस होती है। लेकिन अगर हमें स्टेथोस्कोप से और मरीज़ की हिस्ट्री से ये मालूम हो कि अगर मरीज़ को सांस की तकलीफ हो रही है, तो हम ऐसे मरीज़ को हम फिर नेबुलाइज़र हम एडवाइस करते हैं कि 1 टाइम या 2 टाइम नेबुलाइज कर लिया करें। इसके साथ हम मरीज़ को परहेज का भी कहते हैं। परहेज में जो है कोल्ड ड्रिंक अवॉइड करें, डस्ट अवॉइड करे, अगर वो स्मोकिंग करता है तो स्मोकिंग अवॉइड करे, मास्क लिया करे और मतलब जहाँ पे हुजूम वगैरह हो और लोग हो तो ऐसी जगहों पे जाने से गुरेज करें और अगर जाए भी मजबूरी हो तो फिर वहाँ पे मास्क ज़रूर पहन लिया करें। तो ये चंद ज़रूरी चीज़ें हैं जो कि आजकल के जो मरीज़ आ रहे हैं, जो कि काफ़ी तादाद में है कि गले की खराश है, खांसी है, बुखार है, बदन तंग कर रहा है, तो इसके लिए मरीज़ जो हमारे पास आ रहे हैं तो इसके लिए ये एहतियाती तदाबीर और इलामात तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। इस अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा। इसके साथ डॉक्टर ताज मोहम्मद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।